सब ठीक है। ये करना है 7 मिनट बनाना जरूरी लेफ्ट स्टैंड किया नहीं सर मैं नहीं तो घर में क्या है मान लो मैं एक लेट दी भाई तुम्हारा लेट बाकी लेट चाहिए चलो रिंग लाइट ऊपर लेट छोड़िए नहीं नहीं मैं काम जाना चाहिए तो रिंग लेट दी मैं एक बार नहीं थी। हां तो बहुत कर रहे हैं तो मेल बनाना चाहते हैं मोबाइल आप ही करी ना तो पूरी स्टिकर बना देना तो आप काफी किसी स्टिकर बना दो पेस्ट कर दो मैं ये पुरानी वीडियो सारी मैं समझ नहीं करता तो एक शॉट बनी वीडियो यहाँ पे लगे इसको इंशाल्लाह ये मैं तो ब्रश बाद उसके बाद मैं ले देगा एक मिनट लगा वो तो मोटा मोटा लगा ये मैं बना के देना अपना पेट्रोल ना दो बस ना दे रही है मीटर चल तू बस मैं जाऊँ नहीं ये दिला वीडियो है तो चलो बना छोड़ हां ये तक वैसे कर सकते बस ये सब नहीं बस वीक है मैंने उसे किया क्यों नहीं यार कुछ भी नहीं ऐसा काम नहीं करना ये तो वहां यार लोग करने वहां पे लोग चल ठीक बस ठीक है कॉपी नेम जाओ मिसाल वीडियो से डेट नहीं यूट्यूब कहां नहीं जी इन परसेंट की वीडियो ना उड़ानी ये वाला वीडियो सेव करना चाहिए ये इतना बड़ा कंटेंट करते हैं सेव करने के लिए मैं कहना आप कोई मत नहीं क्या नहीं इनको नहीं करो लेकिन वीडियो में रहना बहुत है ना ये क्या बात है लेकिन एक कमेंट में देखो बोल रहा ना 3 लाख सवाल करना और हवा मैंने अरे लोग मैंने भी तेरी लेकिन वीडियो की टेंशन मत भाई नहीं बोला मैं बोला चाहिए तो मैंने नहीं खाना बताओ दिया हो गया अपने ऐसे बोलोगे ये मुझे कहना काम होना चाहिए तो मुझे सिर्फ जुगाड़ में हंसी नहीं ठीक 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 है भी वेटिंग होगी चलो वेटिंग भाई मैं वो वैसे भी मसला लेके देखो जहां तेरा पार्ट क्या है ना हां ये गलती बना नहीं है लेकिन ये हर बीस हां ये मैंने वीडियो सही समझा लिया है बात है स्टार्ट करके कभी पहले इधर वीडियो जी
मतलब भेड़ का मुझे लगता है कि बात सही है वीडियो